السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گزشتہ اتوار آیت نمبر 26 کی تفسیر بیان ہوئی تھی اور 27 کو شروع کیا تھا ہم نے 27ویں آیت نمبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 27 ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مومنین کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ یا مومنین کے مقابلے میں کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ. میں نے گزشتہ اتوار میں آپ کو بتایا کہ یہ دوستی جو ہے جو اللہ منع فرماتا ہے یہ محبت والی ہے, طبیعت کے میلان والی, اس میں دل لگ جائے تو ایسی محبت والی دوستی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ اجازتیں عطا فرمائی ہے کہ جو دنیاوی معاملات میں ہو, کاروبار کے معاملات میں ہو, بھائی باس ہے تو اس کے ساتھ اچھے سے رہنا پڑتا ہے, یا کلیگ ہے ساتھ میں کام کرنے والے لوگ ہیں, یا اپنے ماتحت کفار و مشرکین کام کرتے ہیں فیکٹری یا دکان وغیرہ میں, تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ان کے ساتھ اچھے معاملات کرنا, اسی طرح سے آس پڑوس میں رہنے والے لوگ ان کی ہیلپ کرنا, مدد کرنا, یا ان کے ساتھ اچھے سے رہنا, اٹھنا بیٹھنا اور آتے جاتے ان کے ساتھ یعنی مل جو یعنی کہ ملنا جلنا ہے نا, بھائی کیسے ہو کیا ہے پوچھ لیتے ہیں, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اس میں کوئی خرابی نہیں. لیکن یہ کہ وہ دلی محبت ہو, اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اور تجربے کی بات بھی ہے نا, اور اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات کون سی ہو سکتی ہے. اللہ فرماتا ہے یہ تمہارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے, کبھی نہیں ہو سکتے, تمہارے اپنے کبھی نہیں ہو سکتے. ہاں بس یہ ہے کہ بس ظاہر یعنی کہ آپ کے ہیں تو آپ ان کے ساتھ, آپ کے ساتھ وہ اچھا سلوک کرتے ہیں, آپ بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں. یہود و نصارہ کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ تم یہود و نصارہ کو جو اللہ کے دشمن ہیں اور تمہارے بھی دشمن ہیں تم انہیں اپنا دوست نہ بناؤ. تم یہ سمجھ رہے ہو کہ ان سے دوستی کر کے یعنی فائدہ ہوگا, کوئی فائدہ نہیں, نقصان ہی ہونا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ان کے ساتھ دلی محبت سے منع فرمایا, اس لیے کہ کفر سے محبت بھی کفر ہے, کفر سے محبت یہ بھی کفر ہے. اسی طرح ان کے بہت سے ایسے معاملات میں شریک ہونا یا اچھا سمجھنا, ایک ہوتا ہے شریک ہو جانا, کبھی کبھی ہوتا ہے کہ بھئی آپ ٹرین میں سفر کرتے ہیں نا تو سب بانٹا جاتا ہے, لو بھائی لو لو لو, تو آپ کے پاس بھی آتا ہے, لو آپ کو بھی لینا پڑتا ہے, اگرچہ دل نہ کرتا ہو لیکن پھر بھی لے اور کھا بھی لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. ایسا ہوتا ہے, میرے ساتھ بھی ہوتا تھا, آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے, اگر جتنے بھی بیچارے اپ ڈاؤن والے ہیں ان کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں. اسی طرح سے جو ہے کبھی کبھی فیکٹری یا جاب وغیرہ پہ ہیں ہم, آفس وغیرہ میں کام کرتے ہیں, سارا اسٹاف ہے, تو کچھ کبھی ایسا موقع آتا ہے کہ بھئی سب میں بانٹا جاتا ہے تو آپ وہ لے کر کھا لیں, کوئی حرج نہیں ہے, اس کی اجازت ہے. اسی طرح آپ کے یہاں کچھ تہوار ہوتا ہے تو باقاعدہ سامنے سے یعنی کہ آپ سے کہا جائے بھائی دیکھیں کل چاہیے تو آپ لے جا کر کھلاتے ہیں, پوری تپیلی اٹھا کر لے جاتے ہیں, پورا تپیلا بنا کر لے جاتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. ہاں بس اتنا کہ قربانی کے معاملے میں احتیاط برتیں کہ وہ تو مطالبہ کرنے ہی والے ہیں اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ مجھے کھلانا ہی پڑے گا, تو قربانی کا گوشت بنا کر نہ کھلائیں. ہاں آپ جو ہے ایکسٹرا خرچ کریں ہے نا, اور دکان سے خرید کر آپ لا کر انہیں بنا کر کھلائیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی حرج نہیں ہے. بہرحال تو اس طرح کے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی ہے, لیکن یہ کہ دلی محبت والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے, اس لیے کہ پھر اگر دلی محبت کا معاملہ ہوگا تو گویا کہ اس کے کفر سے محبت, اس کے کفر کو پسند کرتا ہے. یعنی بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ میں بتا رہا تھا کہ ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے فنکشن وغیرہ میں جو ہے اس طرح کے یعنی جاتے ہیں اور وہ ساری رسمیں کرتے ہیں کہ جو کفر ہے, جو کفر و شرک ہے وہ ساری رسمیں کرتے ہیں باقاعدہ. تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے, ان کی رسمیں نہیں, ان کی عبادت کے جو طریقے ہیں اسے اختیار نہیں کرنا چاہیے. بھائی چارگی دکھاتے دکھاتے جو ہے نا ان کی عبادتیں بھی اختیار کر لیتے ہیں, یہ معاملات نہیں ہونے چاہیے کہ بھائی چارگی دکھانے میں جو ہے بندہ بالکل ایمان سے خارج ہو جائے, تو ایسی بھائی چارگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا. میں اکثر یعنی کہ کہا کرتا ہوں اور اکثر میں نے آپ لوگوں کو بتایا, آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ ایگریکلچر کالج میں جب میں نے اپنا لیکچر دیا تھا
तो वहाँ ये भाईचारगी, मानवता के नाम पर भाईचारगी की बात थी। तो मेरा मेरे जो वर्ड्स थे ना स्टार्टिंग, वो ये थे कि हर दीन वाले को ना कट्टरपंथी यानी कट्टर होना चाहिए, हर दीन वाले को कट्टर होना चाहिए। लेकिन किस चीज़ में कट्टर होना चाहिए, किस चीज़ में कट्टर होना चाहिए? अपने दीन पर अमल करने में कट्टर होना चाहिए। भाई तेरा जो दीन है वो तू मान और उस पर तू अमल कर। दीन कहता है झूठ मत बोलो, यहाँ झूठ की भरमार पड़ी हुई है और कहते हैं हम दीन के ठेकेदार, है ना। क्या ये यानी कि बात ये है कट्टर होना चाहिए का मतलब, लोग कट्टरता को यूँ समझते, कट्टर होने का मतलब तो ये कि बंदूक लेके बंदा निकल पड़ेगा, आतंकवादी बन जाएगा। नहीं नहीं, कट्टरवाद का मतलब ये नहीं है। कट्टर का मतलब ये है अपने दीन पर मजबूती से जम जाना। तू तेरा दीन मान, हम हमारा दीन मानते हैं। अब हर दिन आप एक यानी कि कभी एक, एक लोगों के अमल कुछ और होते हैं, दीन की तालीमात कुछ और होती है। आप लोगों के दीन की तालीमात को अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कोई दिन नहीं कहता कि एक दूसरे को मारो, कोई दिन ये नहीं सिखाता कि तुम दूसरों को गालियां दो। इस्लाम ने खुद जो है ना दूसरों के माबूदों को बुरा भला कहने से मना किया। तुम उनके माबूदों को बुरा भला मत कहो। क्यों? अल्लाह के रसूल ने हदीस मुबारक में फरमाया उनके बुतों को बुरा मत कहो। क्यों? अगर तुम उनको कहोगे तो तुम वो तुम्हारे खुदा को बुरा कहेंगे, जैसी करनी वैसी भरनी। तो अब अगर वो तुम्हारे खुदा को बुरा कहेंगे तो अपने खुदा को बुरा भला कहलवाने वाले तुम हुए कि तुमने ऐसा कहा क्यों कि उसके जवाब में इस तरह की बात आई। तो बहरहाल कहने की बात ये है कि हमें यानी कि उनसे दिली मोहब्बत नहीं करनी चाहिए और कुफ्र से राज़ी होना ये भी कुफ्र है। कुफ्र से राज़ी होना ये समझना हाँ नहीं नहीं तुम्हारा दिन सबसे मस्त है, सब मुझे बहुत पसंद तुम्हारा दिन, अगर ये कहा तो बंदा काफिर हो जाएगा। हाँ, या तुम्हारे दिन में अच्छा है ना, बिल्कुल आज़ादी है और बस हर त्यौहार में नाचना गाना ही होता है, ये मुझे बहुत पसंद है। आप गए काम से, आप ईमान से खारिज हो गए, है ना, आपको बज़ाहिर एहसास नहीं हुआ लेकिन आप चले गए। तो कहने की बात अल्लाह तबारक तआला ने जहाँ इजाज़तें अता फरमाई है वहाँ पर कुछ रिस्ट्रिक्शन भी दिए हैं, कुछ आपको पाबंदियाँ भी लगाई हैं कि आपके कैसे मामलात होने चाहिए, तो उस तरीके से आप मामलात कर सकते हैं। बहरहाल तो अल्लाह तबारक तआला ने ये आयत मुबारक का जो शान नज़ुल है वो ये बयान किया जाता है। एक शान नज़ुल ये बयान किया जाता है कि हज़रत उबादा इब्न सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आपने जो है जंग बद्र अहद के मौके पर, जंग बद्र के मौके पर यानी किसी भी जंग के मौके पर, हज़रत उबादा इब्न सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अल्लाह के रसूल की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह 500 यहूदी मेरे दोस्त हैं, मेरे हलीफ हैं, यानी कि मेरे दोस्त हैं 500 यहूदी, आप कहें तो मैं उनको बुला लूँ मदद के लिए। तो अल्लाह ने फरमाया कि मोमिनीन को चाहिए कि वो काफिरों को दोस्त न बनाए, मददगार न बनाए, या मददगार के माने में कि वो काफिरों के को मददगार न बनाए। तो काफिरों की मदद नहीं लेनी, लेकिन कब नहीं लेनी? जब ज़रूरत ना हो तो मदद ना लें, ज़रूरत हो तो मदद ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर जंग बद्र में जब सरकार जा रहे थे, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग बद्र में जा रहे थे तो मुशरिकीन में से एक बड़ा पहलवान था, बड़ा ज़बरदस्त पहलवान था, वो भी सरकार के साथ हो लिया कि मैं भी चलता हूँ आपके साथ, मैं भी लड़ूंगा कुफार मक्का के खिलाफ। यानी है तो वो भी मुशरिक, वो भी मुशरिक, लेकिन ये कि मैं आपके साथ। तो अल्लाह के रसूल ने कहा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है। अब अच्छा, सहाबा खुश, ये अपने साथ आएगा, है पावरफुल पहलवान आदमी है तो मदद हो जाएगी। तो सरकार ने फरमाया नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, हम कर लेंगे, हम देख लेंगे। तो अब ये यानी सरकार ने मना फरमा दिया, उसकी मदद नहीं ली। लेकिन उसके बाद बहुत से ऐसे मौके हैं जहाँ सरकार ने मदद ली है, और मदद यानी कि वो आए, सरकार ने उनको साथ लेकर काम किया, जैसे कबीले बनू कैनुका जो मदीने के यहूदी थे, मदीने में रहते थे बनू कैनुका, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उन्हें जंग में शरीक भी किया और जब माल आया तो उस माल में से तकसीम भी फरमाया, उन्हें भी अता फरमाया। इसी तरह से फतेह मक्का के बाद सफ़ान इब्न उमैया, बाद में हज़रत सफ़ान इब्न उमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं, लेकिन अभी फतह मक्का के बाद अभी सफ़ान इब्न उमैया हैं, अल्लाह के रसूल की जान के दुश्मन थे पहले, लेकिन ये कि मक्का फतह हो गया, इस्लाम कबूल नहीं किया, भाग गए थे, लेकिन फिर किसी ने कहा कि यार कोई धरपकड़ नहीं है, कोई गिरफ्त नहीं, किसी से कोई पूछताछ नहीं, माफ़ी माफ़ी, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, छुटकारा ही छुटकारा है, कोई हर्ज नहीं, तो वापस आ गए। अब ये आए हैं, हालत तो कुफ्र पर है, अभी ईमान नहीं लाए, लेकिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग हुनैन और ताइफ वगैरह में गए तो सफ़ान इब्न उमैया भी साथ हैं,
हालत कुफर में है, सरकार के साथ है, सरकार ले गए साथ में, और ये सिर्फ एक नहीं, ऐसे और भी बहुत से थे, है ना। तो ये सब सरकार के साथ थे, अल्लाह के रसूल की जानिब से, मुसलमानों की जानिब से लड़े जंग की, ताइफ में भी और हुनैन में भी, और उसके बाद फिर ईमान ले आए, उसके बाद ताइफ के बाद फिर ईमान लाए और मुसलमान हो गए, और फिर इस्लाम भी बड़ा अच्छा रहा, पूरी ज़िंदगी जिहाद में गुजरी, पूरी ज़िंदगी इबादत और रियासत में गुजारी, तो बड़ा अच्छा ईमान रहा। लेकिन ये कि सरकार ने उनसे भी मदद ली है, तो कहने की बात यह है कि जहाँ ज़रूरत हो आप मदद ले सकते हैं, ज़रूरत नहीं है, बिना ज़रूरत मदद लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने किसी काम में उनसे रुपया लोगे, पैसा लोगे, चंदा करोगे कि नहीं यार हमारा ये प्रोग्राम है आपको भी देना पड़ेगा, तो जब उनका प्रोग्राम होगा तो आपको भी देना पड़ेगा। हाँ, तो वो सिस्टम ही न रखें कि आपको फिर उसमें देना पड़े। लेकिन अगर बाय चांस कभी ऐसा होता है कि यानी पूरे मोहल्ले से चंदा कर रहे हैं, तो आपके यहाँ भी आ गया भाई पूरे मोहल्ले से ले रहे हैं, आप भी दे रहे हैं, तो आपने दे दिया, कोई हर्ज नहीं, कोई हर्ज नहीं, इसलिए कि आपका दिल मुतमईन है ईमान पर, तो फिर कोई मसला नहीं है। लेकिन ये ज़रूरत के वक्त की बात है, बिला ज़रूरत आप उसे कहते हैं ढोड़ दाया, उसे होशियार बन के जाना, है ना, डेढ़ बनना, तो वो डेढ़ ना बने। ये बात ये है कि डेढ़ ना बने, क्या आप सामने से हैं अच्छे बनने के लिए हैं करके जाएं, मेरी तरफ से क्या ज़रूरत है, उसे चाहिएगा तो आएगा तेरे पास, अब तू क्या को सामने से, हाँ ये इसे कहते बिला ज़रूरत, तो फिर ये मना है, ये हराम है। हाँ, तो अल्लाह ये जो है, तो बादा सामित ने अर्ज़ किया कि रसूल अल्लाह मेरे 500 यहूदी दोस्त हैं, मदद के लिए बुला लूँ, सरकार ने कहा कोई ज़रूरत नहीं, है ना। ये तो उस वक्त ये आयत मुबारक नाज़िल हुई। एक वाकया और भी इसका शान नुज़ूल बयान किया जाता है, हज़रत हातिब इब्न अबी बलता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं, बद्री सहाबी हैं, और असहाब बद्र का बड़ा आला मकाम है। आप माह रमज़ान की जो सहाबा इकराम की जो क्लिप्स हैं वो अगर देखें आपको पता चलेगा कि सहाबा इकराम का, बद्री सहाबा का बहुत आला मकाम है। उसमें पहली जो क्लिप है उसमें मैंने शायद बयान किया, और फिर उसके बाद सारे बद्री सहाबा ही का जिक्र भी मैंने किया था। तो वो जो है यानी कि असहाबे बद्र का बड़ा मकाम, कितना बड़ा मकाम कि अल्लाह ने ऐलान फरमाया ऐ असहाबे बद्र तुम जो चाहे करो माफ़ है, तुम जो चाहो करो तुम्हारे लिए माफ़ है। ये इतना बड़ा मकाम है असहाबे बद्र का, किसी को इजाज़त नहीं, है ना। हालांकि हमारे जैसे होते ना तो हम तो लग ही पड़ते हैं, हाँ हम तो शुरू ही हो जाते कि यार अब तो माफ़ी मिल गई है असहाबे बद्र में से, तब तो अब कुछ भी करो कोई मसला नहीं। हाँ नहीं, लेकिन वो असहाबे बद्र ऐसे थे कि ये बशारत सुनने के बाद भी अल्लाह से बड़ा डरते थे, अल्लाह से कांपते रहते थे, यार असहाबे बद्र ठीक है कहीं ऐसा ना हो कि ईमान ही चला जाए, बदअमालियों के नतीजे में कहीं ईमान ही चला जाए तो बद्र में शरीक होना बेकार हो जाएगा। तो ये जो है ना, ये खौफ, खौफ इलाही वो हमेशा उनके दिलों में रहा। कोई ऐसा असहाबे बद्र में से कोई ऐसा नहीं कि जिसने जो है ना रास्ता चेंज किया और वो आज़ाद हो गया कि अब तो कोई मसला नहीं, कोई टेंशन नहीं, हमेशा वो अल्लाह से डरते रहे, आमाल सालेहा करते रहे। तो मेरा असहाबे बद्र का बड़ा मकाम, हज़रत हातिब इब्न अबी बलता भी बद्री सहाबी, बड़ा आला मकाम है। लेकिन जब सुलह हुदैबिया हुई थी, सुलह हो गई थी अहले मक्का और सरकार के दरमियान कि 10 साल तक जंग बंद, हम आपस में जंग नहीं करेंगे वगैरह वगैरह, इस तरह की शर्तें लागू हुई थी, और कुफ़ार मक्का ने शर्तें लगाई थी, सरकार ने कहा ठीक है मंजूर, सारी शर्तें मंजूर की। वो कभी यानी वक्त आएगा तो मैं आपको बताऊँगा पूरा मस्त ज़ोरदार यानी वाक़या सुलह हुदैबिया का। तो ये जो है 10 साल के लिए बंद, लेकिन एक साल ही में उन्होंने मुआहदा तोड़ दिया, ख़त्म कर दिया, भाई ये रहने दो हमको, यानी कि ये मुआहदे की ज़रूरत नहीं है, बंद हम ख़त्म करते हैं। जब इन्होंने ख़त्म कर दिया, इनकी तरफ से ख़त्म हुआ, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब हम जो है मक्का फतह करेंगे, अब हम मक्का पर अहले मक्का पर हमला करेंगे। तो सरकार जंग की तैयारियाँ कर रहे हैं, जंग की तैयारी चल रही है। अच्छा, जब जंग की तैयारी चल रही है बिल्कुल खुफिया रासदाराना तरीके पर, किसी को पता नहीं है कि मक्का पर हमला होने वाला, अल्लाह के रसूल का इरादा क्या है पता नहीं, इसे मुसलमान जानते हैं। हातिब इब्न अच्छा कुफर मक्का को भी कुछ नहीं पता, हवा भी नहीं, तो हातिब इब्न अभी बलता, अच्छा वहाँ से एक औरत आई मक्का से, एक औरत आई बांधी थी, वो आई बड़ी परेशान हाल थी, और आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जो है उसने यानी कि कहा कि मैं बड़ी ज़रूरतमंद हूँ, अगर आप मेरी कुछ मदद कर दें, हेल्प कर दें। सरकार ने कहा तू अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाती, यानी अल्लाह पर ईमान रखती है, मुझ पर ईमान रखती है, मैं अल्लाह का रसूल मानती है। उसने कहा नहीं मैं नहीं मानती। कहा ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन मदद की सरकार ने, उसका ऊँट भर कर उसको सामान अता फरमाया, ऊँट भर कर अता फरमाया। अब वो जाने वाली थी मक्का, तो हातिब इब्न अबी बलता ने ख़त लिखा, और ख़त लिखकर उस औरत को दिया कि अहले मक्का को दे देना,
वहाँ के सरदार को दे देना, है ना, ये राज की बात है, छुपा कर ले जाना, किसी को पता ना चले। तो उसने जो है वो खत लेकर जा रही थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया, है ना। अल्लाह के रसूल ने हज़रत अली को बुलाया, अली ए मिकदाद इब्न अस्वद, हज़रत मिकदाद इब्न अम्र, मिकदाद इब्न अस्वद कहा जाता है, मशहूर मिकदाद इब्न अस्वद से हैं लेकिन असल बाप का नाम अम्र है। तो मिकदाद इब्न अम्र को बुलाया, हज़रत अली को बुलाया, हज़रत ज़ुबैर इब्न अवाम को बुलाया, हज़रत मरसद इब्न अबू मरसद गनवी, इन चारों को बुलाया। और चारों को बुलाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये बुखारी शरीफ में पूरा वाकया मौजूद है, चारों को बुलाकर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोग रोज़े खाक, जगह का नाम है रोज़े खाक, वहाँ चले जाओ। सरकार ने नहीं फरमाया कि तुम जाओ मक्का के रास्ते पर, एक औरत ऊंट पर जा रही होगी, उसको तलाश करके पकड़ के उसके पास खत वो ले आओ, ऐसा नहीं फरमाया। सरकार क्या फरमा रहे हैं, तुम रोज़े खाक पर जाओ। कहने का मतलब ये क्या है पता है, कि एक आदमी यहाँ से जा चुका है, नौसारी से एक आदमी जा चुका है, अब मैं आपको उसे पकड़ने के लिए भेजूँ तो ये कहकर भेज रहा हूँ कि तुम मरोली जाओ, मरोली चार रास्ते पर तुम्हें एक ऐसा आदमी जाता हुआ मिलेगा, उसे पकड़ना, है ना। तो आप कह सकते हो ना, भाई रास्ते में भी मिल सकता है, हो सकता है थोड़ा आगे बढ़ गया हो, सचिन तक पहुंच गया हो सकता है अभी ये वेरावल ब्रिज पर ही पहुंचा, और कहीं भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। नहीं, जाना आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं, आप उस जगह पहुंचो, आपको एक औरत जाती हुई मिल जाएगी। ये अल्लाह के रसूल का इल्म गैब है, ये सरकार का इल्म गैब। सरकार फरमाते हैं उन चारों से, फरमाया अली और तुम चारों जाओ रोज़े खाक पर जाना, जब वहाँ पहुँचोगे तो तुम्हें एक औरत मक्का एक ऊंट पर सवार होकर जाती हुई नजर आएगी, उसको पकड़ना और उससे खत लेकर आओ, उसके पास खत है। अब ये चारों पहुंचे, अब इन चारों को रास्ते में देखने की, ढूंढने की जरूरत नहीं कि हमें एक औरत को देखना है कि जो ऊंट पर जा रही है, नहीं, इनको डायरेक्ट पहुंचना है रोज़े खाक पर। जैसे ही पहुंचे एक औरत सामने नजर आई, वो जा रही है ऊंट पर, अब जब जा रही है पकड़ा, उसका रास्ता रोका, हाँ कहाँ जा रही हो, मक्का जा रही हूँ, यानी अभी सब पहचानते हैं, अल्लाह के रसूल ने भर भर के सामान दिया है। तो हज़रत अली कहते लाओ वो खत, लाओ तुम खत ले जा रही हो, लाओ। कह नहीं, मैं कोई खत नहीं ले जा रही, नहीं तू खत ले जा रही है, इस तलाशी लो सामान की, सारा सामान तलाश कर डाला लेकिन कोई खत नहीं। हज़रत अली कहते नहीं, तेरे पास खत तो है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, देखिए हज़रत अली का ईमान क्या कहता है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तेरे पास खत है तो है, बात ख़त्म, अब तू दे। उसने कहा नहीं नहीं, मेरे पास कोई खत नहीं। तो हज़रत अली को जला, हज़रत अली फरमाते हैं देख, या तो तू सीधे सीधे देगी या तेरे कपड़े उतार दूंगा, यानी तुझे कपड़े उतार के भी खत तो निकाल के रहूंगा, तो जहाँ भी छुपाया चुपचाप दे दे, मुझे मजबूर मत कर। तो अब इसे लगा यार ये कोई मजाक है, सीरियस है, और अगर मैंने खत नहीं दिया तो ये वो करेंगे, हाँ। तो फिर उसने जो है, एक रिवायत में ये है कि उसने यहाँ जो कमरबंद बांधा हुआ था उसके अंदर से निकाल कर दिया, एक रिवायत में ये कि उसने चोटी में से निकाल कर फिर दिया कि लो ये खत है, है ना। और दोनों के दरमियान, दोनों हदीस में ये क्या कहा जा सकता है कि यहाँ था रखा हुआ लेकिन उसने यहाँ से निकाल कर चोटी में रख लिया, या चोटी में था छुपाया हुआ, वहाँ से जब यानी देखा कि लोग पूछ रहे हैं यहाँ पर, तो उसने छुपा के यहाँ रख लिया हो, कि यहाँ तो कोई हाथ डालेगा नहीं, निकालेगा नहीं। तो हज़रत अली ने जब कहा दे दे वरना तो कपड़े उतार कर निकालूंगा, तो फिर उसने डर कर जो है दे दिया। अब जब दिया तो खत लेकर वापस आया सरकार की बारगाह में, खत खोल कर देखा तो लिखा हुआ था हातिब इब्न अबी बलता की जानिब से कुफार मक्का के नाम, अहले मक्का के नाम, और उसमें सारी यानी कि प्लानिंग लिखी हुई थी कि सरकार का क्या इरादा है, क्या तैयारी है, कैसे कितने लोग हैं, कितनी तैयारी है, सारी बातें लिखी हुई थी। सरकार ने फरमाया हातिब ये क्या, ये क्या? अर्ज़ करते यार रसूलल्लाह, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं, मैं मोमिन हूँ, सच्चा मोमिन हूँ, कुफ्र का कोई इरादा नहीं है मेरा, है ना, हाँ, बस ये कि मैंने ये चाहा, ये जितने मुहाजरीन हैं ना, जितने मुहाजरीन यहाँ आए हैं मदीने में, इनके कोई ना कोई रिश्तेदार वहाँ हैं, तो इनके दूसरे जो रिश्तेदार हैं या इनके यानी कि घर वाले हैं या इनकी जायदादें हैं, उन सब की हिफाजत उनके जो साथी हैं, इनके दोस्त अहबाब या रिश्तेदार हैं, वो लोग करते हैं, मेरा तो कोई नहीं, मैं अकेला बाहर से आया था, मक्का में बसा था, तो मेरा वहाँ कोई नहीं है, तो मेरे घर वाले, मेरी जायदाद, उन सब की हिफाजत कोई करने वाला है नहीं। तो मैंने ये चाहा, मेरा इरादा बस इतना था, सिर्फ इतना कि मैं अहले मक्का पर एहसान कर दूँ, और मुझे तो पता ही है कि अल्लाह आपके साथ है, कोई टेंशन की बात ही नहीं है, तो बस थोड़ी बात बता दूँ, उन पर मेरा एहसान हो जाए, और जब एहसान हो तो उस एहसान के बदले वो मेरे घर वालों और मेरे माल दौलत, मेरी जायदाद की हिफाजत करे, उसे कोई नुकसान न पहुँचाए, बस इतना सा इरादा था और कोई इरादा नहीं। सरकार फरमाते हैं हातिब ने सच कहा,
हाथी इब्न अबी बलता ने सच कहा, खबरदार कोई इसको कुछ कहेगा नहीं। हज़रत उमर अस्कत या रसूलल्लाह मुनाफिक है, गर्दन उड़ा दो, ये मुनाफिक है, गर्दन उड़ाओ। सरकार फरमाते हैं उमर तुम्हें पता नहीं वो बदरी है, उमर तुम्हें पता नहीं वो बदरी है। हज़रत उमर कहते हैं अल्लाह रसूल बेहतर जानते। सरकार फरमाते हैं उमर तुम्हें पता नहीं वो बदरी है, और तुम जानते हो अल्लाह ने अहले बद्र से वादा किया है, तुम जो करो अल्लाह ने माफ़ फरमा दिया, जो करो माफ़ फरमा दिया। तो हज़रत उमर ठंडे हो गए, कहते हैं अल्लाह और रसूल बेहतर जानते, लेकिन मुझे तो लग रहा है कि मुनाफिक ऐसे हमारी प्लानिंग भेज रहे हैं कुफार को, ये मोमिन कैसे, ये तो मुनाफिक लग रहा है मुझे, मुझे तो ऐसा लगता है, लेकिन अब आप कह रहे हैं तो ठीक है चलो छोड़ दिया। लेकिन हज़रत हाथिब इब्न अबी बलता का सरकार ने तस्दीक फरमा दी, का नहीं उसने सच कहा, इसका और कोई इरादा नहीं था। बहरहाल तो उनके बारे में ये आयत मुबारक नाज़िल हुई कि तुम कुफ्फार मुशरिकीन को, कुफ्फार को अपना दोस्त अपना मददगार न बनाओ, तुम्हारे लिए अल्लाह काफ़ी है, तुम्हारे लिए अल्लाह काफ़ी है, तुम्हारे जानो माल की इज्जत आबरू सब की हिफाजत करने वाली ज़ात अल्लाह तबारक व तआला की है, वो हिफाजत फरमाएगा तो तुम्हें कुछ नहीं होगा, अगर उसकी हिफाजत उठ गई तो तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं है, फिर तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं। वो ऊपर आयत गुजरी, वतुइज्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, अल्लाह जिसे चाहे इज्जतें अता फरमाए, जिसे चाहे ज़िल्लत अता फरमाए। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम मोमिनीन के सिवा को दोस्त न बनाओ। वमन यफ़अल ज़ालिक फ़लैसा मिनल्लाहि फ़ी शैई, और जिसने ऐसा किया तो अल्लाह की मदद में से उसके लिए कोई हिस्सा नहीं, फिर अल्लाह की मदद नहीं मिलेगी, न दुनिया में अल्लाह की मदद मिलेगी, न कब्र में उसके अल्लाह की मदद मिलेगी बरज़ख़ में, और न आखिरत में उसे अल्लाह की मदद मिलेगी। अल्लाह ताला फरमाता है इल्ला अन तत्तकु मिनहुम तुकाह, हाँ मगर अगर तुम्हें उनसे कोई ख़तरा हो, हाँ मगर तुम्हें उनसे कोई खौफ हो, कोई डर हो, ख़तरा हो, तो फिर तुम उन्हें जो है उनसे मदद दे सकते हो, उन्हें दोस्त बना सकते हो, यानी उनके साथ अच्छे से रह सकते हो, यूँ जाहिर कर सकते हो कि हम तो तुम्हारे दोस्त। ऐसा कभी ख़तरा होता है? आजकल तो ऐसे बहुत माहौल है कि भाई जो है पकड़ लेते हैं, दाढ़ी वाड़ी पकड़ कर बोल ऐसा बोल वैसा बोल बुलवाते हैं, और बंदा बोलता भी है, कुछ बोल देते हैं कुछ नहीं बोलते हैं, मार खा लेते हैं, मर जाते हैं लेकिन नहीं बोलते हैं। जो मर जाते हैं मार खा कर वो शहीद कहलाते हैं पूरी ज़िंदगी। ये सोचें कितना अजीब यानी मामला है, ये कितनी अजीब बात है ना। एक बंदा जिसकी ज़िंदगी, उसने कभी मस्जिद नहीं देखी, मस्जिद नमाज़ पढ़ने गया ही नहीं, कभी नमाज़ नहीं पढ़ी, जुमा जुमा पढ़ता होगा शायद, इसलिए कि मुसलमान था तो जुमा जुमा तो पढ़ता ही होगा, ईद ईद पढ़ता होगा, और उसका दीन इस्लाम में कोई ज़्यादा मामला नहीं था, कोई कुछ नहीं था, इतने आमाल नहीं थे अच्छे, हाँ बस ऐसे आवारागर्दी करता रहता था, बस एक दिन पकड़ा गया, मारा पीटा गया और कहलवाया गया, बोल ऐसा बोल वैसा, नहीं बोला मार दिया गया। सारे मोमिनीन में आला अफजल मकाम हासिल कर गया, शहादत का मकाम, दर्जे शहादत पर पहुंचा, है ना। अल्लाह ने हमेशा की ज़िंदगी अता फरमा दी, सिर्फ एक लम्हा, एक लम्हे ने उसे ज़मीन से उठाकर आसमान पर बिठा दिया है, एक लम्हे ने, सिर्फ एक सेकंड, वो एक लम्हा कि जब वो यानी कि अल्लाह के नाम पर मर गया, अल्लाह और उसके रसूल या उसके दीन के ख़िलाफ़ उसने बात नहीं कही और जान दे दी, बस उसी लम्हे में अल्लाह ने उसे ज़मीन से उठाकर आसमान पर बिठा दिया। इतना आला मकाम, औलिया भी उसके मकाम तो नहीं पहुंच सकते, औलिया भी उसके मकाम को नहीं पहुंच सकते। ये बंदा है ना, बज़ाहिर तो दाढ़ी भी नहीं थी, बज़ाहिर तो नमाज़ भी नहीं पढ़ता था, बज़ाहिर तो वो उसके आमाल भी ऐसे नहीं थे, उसके यानी कोई काम ऐसे नहीं थे, लेकिन बस अल्लाह के नाम पर जान दे दी तो फिर औलिया से भी आला मकाम हो गया, शहादत का आला मकाम उसने हासिल कर लिया। और फिर अल्लाह ऐसों के बारे में फरमाता है ला तक़ुलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाएँ तुम उन्हें मुर्दा ना कहो, वो ज़िंदा हैं, बल अहयाउन, वो ज़िंदा हैं लेकिन तुम्हें नहीं पता, तुम नहीं जानते उनकी ज़िंदगी को। तो ये एक लम्हे का ये मकाम अल्लाह अता फरमा दे, इसी कहते हैं वो तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, अल्लाह जिसे चाहे इज़्ज़तें अता फरमा दे, जिसे चाहे जलील फरमा दे। अल्लाह हम सबको इज़्ज़तें अता फरमाए, हमें ज़िल्लत रुसवाइयों से महफूज फरमाए। रब फरमाता मगर अगर तुम्हें उनसे कोई ख़तरा हो तो बज़ाहिर तुम अगर उनके साथ दोस्ती का इजहार करते हो तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अल्लाह आगे फरमाता वयुहज़्ज़िरकुमुल्लाहु नफ्सह, लेकिन अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है, तुम अल्लाह से डरो सारी कायनात तुमसे डरने लग जाएगी। जब तक तुम अल्लाह से नहीं डरते फिर सारी दुनिया तुम्हें डरा रही है, जब तुम अल्लाह से डरोगे सारी दुनिया तुमसे डरना शुरू हो जाएगी।
है ऐसे दुनिया में, ऐसे आज इस ज़माने में दुनिया में ऐसे लोग हैं कि जो अल्लाह से डरते हैं तो अल्लाह ने सारी दुनिया को उनके सामने झुका दिया है। बड़ी बड़ी सुपर पावर ताकतें उनके सामने झुक गई है ना, चाहे वो अमेरिका हो चाहे रशिया हो या उनके अलावा बहुत से आए और आकर मार खाकर चले गए। वो मुट्ठी भर लोग थे कि जिन्होंने उन्हें झुकाया है, बड़ी बड़ी सुपर पावर ताकतों को झुकाया। हथियारों के नाम पर उनके पास कुछ नहीं था सिवाय इसके कि दुश्मनों ही से हथियार छीने थे, चंद बंदूकें थी, लेकिन उन्होंने बड़ी बड़ी सुपर पावर ताकतों को अपने सामने झुकाया सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि वो अल्लाह से डरते थे, सिर्फ अल्लाह से डरते थे और किसी से उन्होंने खौफ नहीं किया। तो अल्लाह ने सारी दुनिया को उनसे डरा दिया। ये है, आज दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं, है ना। हाँ, उनका एक यानी कि मामला ऐसा भी कि वो अल्लाह से कैसा डरते हैं जानते हैं। वाकई यानी वो दीन इस्लाम पर चलने की बात करते हैं, वाकई दीन इस्लाम पर चलने की बात, और इसलिए खुद उन्हीं के लोग उनकी मुखालिफत करते हैं कि ये तो आने ही नहीं चाहिए हुकूमत में, ये अगर आ गए तो हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा, हमें यानी टीवी नहीं देखने देंगे, फिल्में नहीं देखने देंगे, थिएटर बंद हो जाएंगे, जुए खाने शराब खाने बंद हो जाएंगे, ये सब अगर आ गए तो ये यानी कि इतने पक्के हैं, है ना। एक यानी कि जर्नलिस्ट थी, न्यूज़ एंकर यानी कि वहाँ पहुँची थी, अमेरिका की थी, और उस शर्ट पैंट वगैरह में थी, उसे पकड़ लिया गया, वो पकड़ी गई, और जब पकड़ी गई ना तो उसे वो कहती अपनी, वो बाद में मुसलमान हो गई और उसने बाकायदा अपनी बुक लिखी है, अपनी स्टोरी लिखी, तो उसने उसमें बयान किया और यानी कि उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरे अमेरिका के सामने उसने बयान किया कि यानी मैंने क्यों इस्लाम कबूल किया। तो कहते जब पकड़ी गई तो उसे बिठा दिया गया, कहते मैं अंदर से डर रही, कांप रही थी, मेरा कलेजा कांप रहा था कि अब क्या होगा, इन आतंकवादियों ने मुझे पकड़ लिया है ना, ये तो मेरे चिथड़े उड़ा देंगे, है ना। लेकिन कहते हैं कि वो सब उधर का मुंह करके खड़े हैं और मुझे 3-4 घंटे बिठा रखा, मैं वहीं बैठी हूं, ये चारों तरफ से घेर कर उधर के मुंह करके खड़े हुए हैं बंदूक के लिए हुए, और फिर उसके बाद जो है ना 3-4 घंटे के बाद एक जीप आई, उसमें से एक औरत उतरी, तो फिर उस औरत ने आकर जो है ना मेरी तलाशी ली और तलाशी लेकर जो है फिर मुझे बांधा और फिर ले जाकर जो है मुझे यानी कि गाड़ी में बिठाया और मेरे साथ आई। कहते हैं कि बाद में मुझे पता चला कि ये एक औरत को हाथ नहीं लगाना चाहते थे, इसलिए कि औरत को हाथ लगाना जायज़ नहीं, इसलिए ये 3-4 घंटा इंतज़ार करते रहे कि कोई औरत आए तो इसकी तलाशी ले और इसे गिरफ्तार करे, इसे पकड़े और पकड़ कर ले जाए। कहते इतना कौन अल्लाह से डरता है, इतना कौन अल्लाह से डरता है। जब वो अल्लाह से डरते हैं तो फिर अल्लाह सारी दुनिया को उनसे डरा देता है। ये बातें अल्लाह ताला फरमाता है, हाँ लेकिन अल्लाह से तुम, अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है, तुम अल्लाह से डरो। अल्लाह तबारक यानी कि बज़ाहिर इजाज़त है तुम्हें, जब इस तरह के मौके आए तो तुम अगर कलमे कुफ्र भी बोल दोगे, जान पर बनाई और कलमे कुफ्र भी बोल दिया, अल्लाह ने इसकी इजाज़त दी है। अल्लाह कुरान में फरमाता इल्ला मन उकरीहा व नफ्सुहु मुतमइन्नुम बिल ईमान, मगर ये कि जिसे मजबूर कर दिया कुफ्र बोलने पर और उसका दिल ईमान पर मुतमइन है, उसके लिए कोई मसला नहीं, उसके लिए कोई हर्ज नहीं है। रब फरमाते हैं इलल्लाहिल मसीर, याद रखो अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, और अल्लाह सब कुछ जानता और देखता है। आगे की आयत में आएगा इंशाल्लाह जिक्र, आयत नंबर 28 थी, इंशाल्लाह आयत नंबर 29 में इसका भी जिक्र आएगा। अल्लाह सब जानता है, तुम्हारे दिलों के हालात को जानता है, तुमने क्यों कहा वो अल्लाह जानता है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला है ना तुम्हारी मगफरत भी फरमाएगा, तुम्हें माफ़ फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें दीन इस्लाम पर सही तरीके से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।